ये हमारे नाश्ते की तैयारी हो रही है। तौसीफ भाई कुकिंग में लगे हुए हैं। अभी हम सुबह 6 बजे उठना था लेकिन 8 बजे उठे। तो आप नज़ारा चेक करें सुबह का। सर्दी बहुत शदीद है यहाँ पर, तकरीबन 4-5 टेम्परेचर चल रहा है यहाँ पे। और रात में तो और ज़्यादा ड्रॉप हुआ होगा, लेकिन बहुत सर्दी लग रही थी हमें भी।